बहती हवा साथ आवो, उड़ती पतंग साथ आवो, कहाँ गया उसे ढूंढो। ई साला कुंची बोल रहा है? हमें तो कहीं दिखा ही नहीं पड़ रहा है। कौन है रे? मालिक, हम कीबोर्ड बोलत हैं और इधर साइड में पड़े हैं। मालिक 10 दिन हो गए हैं हमको खरीदे हुए, लेकिन अभी तक अनबॉक्सिंग नहीं किए हैं। चलावे अलावे आवत है कि नहीं, कि ऐसे ही दिखावे खातिर लाए हैं? ई साला करते हैं ना अनबॉक्सिंग, निकालते हैं तुमको बाहर। पहले चाकू ढूंढ लेते हैं, चाकू कहाँ है? तो निकालिए ना बाहर। काहे अंदर रखे रखे हमको गर्मी में सड़ाई डाल रहे हैं ना? काहे इतना परेशान हो रहा है? मालिक धीरे से काटिए, मालिक धीरे से, नहीं तो हमारा अंदर वाला कट जाए। मालिक धीरे से। हाँ धीरे से ही काट रहे हैं। काहे तेज चिल्ला रहा है? अरे नहीं कटेगा तेरा, परेशान ना हो। राम राम दोस्तों, निकला हम बाहर, हो गई हमारी अनबॉक्सिंग।